Good morning, children. How are you all? I hope that you all are fine. So, children, in today's class, we are going to start with the second chapter of computer, which is uses of computers. Okay? But before that, I would like to provide you a very important information regarding your test, that your weekly test of chapter 1 will be conducted on 24th of July, okay, and you have to prepare your first chapter for the test. And in this, children, try to concentrate on the back exercise part where the fill in the blanks may come in your test, but try to learn the answer of the blank, because you may not get the hint in the question paper. Okay, so you have to solve the fill in the blanks on your own. Okay, so in this way you may get the fill in the blanks in the test, and true or false is also important. Then the tick the correct answer will come in the same way. Okay, and then the next part is the question and answer part. Okay, children, this also you have to learn thoroughly. After that, children, the my activity part, it may come in your test as well. Revise these also. Okay, children, and the process of sandwich making is not that much important, but you have to prepare for the test. Okay, children, now let's come to the second chapter, uses of computer. So here in this chapter we will learn about the use of computers in different fields, role of computer in learning and teaching. Okay, so first topic, use of computers in different fields. You must have seen computers at many places. Aap sabne children computers ko different places pe dekha hoga. They are used in almost all fields. Aajkal computer sab jagah use ho raha hai mostly, and play an important role in our life. Aur computer hamari life mein ek important role play karta hai. Okay, computers are used for, yahan pe ab aapko uses given hai, that where the computers are used. First is home. So computer is used at your home. What all things you can do on computer at your home? You can watch movies and listen to songs. आप घर में बैठ के कंप्यूटर पे मूवीज देख सकते हो, सॉन्ग्स को लिसन कर सकते हो, सर्च कर सकते हो इन्फॉर्मेशन ऑन एनी टॉपिक. आपको कुछ भी टॉपिक के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए, डिटेल्स चाहिए, तो आप कंप्यूटर पे सर्च कर सकते हो. देन यू कैन प्ले गेम्स ऑन कंप्यूटर एट योर होम. यू कैन डू योर होमवर्क एज वेल. ओके, सो दीज आर द task you can do on computer at your home. So next, what all you can do? You can keep records of the books in the school libraries. Now next one is the school. The computer is used in school as well. So school mein kya use hota hai children? Aap record rakh sakte ho, jo aapki school library hai wahan pe aap computer use karoge. For what पर्पस? यू कैन कीप द रिकॉर्ड ऑफ ऑल द बुक्स. लाइब्रेरी में बहुत सारी बुक्स होती है, आप उन सारी बुक्स का रिकॉर्ड रख सकते हो कंप्यूटर में. ओके, नेक्स्ट, यू कैन हेल्प टीचर्स इन टीचिंग, मेकिंग टाइम टेबल एंड रिपोर्ट कार्ड्स. ओके, आप कंप्यूटर्स का क्या यूज होता है? इट इज ऑल्सो यूज टू हेल्प द टीचर्स. कंप्यूटर की सबसे बड़ी हेल्प होती है टीचर्स के लिए. वाई? बिकॉज इट विल हेल्प टीचर्स in making the timetable, report cards and teaching. Okay, computer bahut hi helpful hai for teachers also. Now doing practical work in the labs. Aap computer pe practical work kar sakte ho labs mein jaake. Okay, computer labs mein jaake. Next, you can these computers are helping to draw and color. Okay, computers pe aap ड्रॉइंग भी कर सकते हो, कलरिंग भी कर सकते हो. ओके, सो दीज आर द टास्क यू कैन परफॉर्म इन स्कूल ऑन द कंप्यूटर. नाउ थर्ड वन इज शॉप्स एंड ऑफिसेज. सो कंप्यूटर इज यूज्ड इन शॉप्स एंड ऑफिसेज फॉर व्हाट पर्पस चिल्ड्रन? फॉर कीपिंग द रिकॉर्ड्स ऑफ आइटम्स. आप कंप्यूटर्स में
एसेंशियल आइटम्स का रिकॉर्ड रख सकते हो ऑफिस में। आप टाइपिंग और प्रिंटिंग भी कर सकते हो बिल्स की। सेंड एंड रिसीव मैसेजेस इन ऑफिसेस, आप मैसेजेस को भी सेंड और रिसीव कर सकते हो ऑफिस में बैठ के। ओके, सो दीज आर ऑल टाइप्स ऑफ वर्क यू कैन डू इन ऑफिसेस। ओके, कंप्यूटर का जो यूज होता है ऑफिस में फॉर परफॉर्मिंग ऑल दीज थ्री टास्क। ओके चिल्ड्रन, नाउ नेक्स्ट वन इज द कंप्यूटर्स यूज इन बैंक्स। कंप्यूटर का बैंक में क्या यूज होता है चिल्ड्रन? कंप्यूटर इज यूज टू कीप द डिटेल्स ऑफ बैंक अकाउंट्स। बैंक के अकाउंट्स जितने भी होते हैं उनकी डिटेल्स रखने के लिए यूज होता है एंड टेकिंग आउट मनी फ्रॉम ATMs। ओके, आप ATM से मनी ट्रांसफर मनी को आप ऑब्टेन करने के लिए कंप्यूटर का यूज करते हो बैंक में। ओके, ATM से मनी निकालने के लिए आप बैंक में यूज करोगे कंप्यूटर एंड फॉर कीपिंग द डिटेल्स ऑफ बैंक अकाउंट। सो दीज आर द टू यूजेस ऑफ कंप्यूटर इन बैंक्स। नेक्स्ट इज हॉस्पिटल। कंप्यूटर इज ऑल्सो यूज इन द हॉस्पिटल फॉर वॉट पर्पज? कीपिंग रिकॉर्ड ऑफ पेशेंट। पेशेंट की डिटेल्स को सेव करने के लिए, फॉर एग्जाम्पल व्हेन द पेशेंट इज एडमिटेड, व्हाट इज द पेशेंट्स नेम, बेड नंबर, एवरीथिंग, ऑल दीज डिटेल्स आर रिकॉर्डेड इन कंप्यूटर। प्रिपेयरिंग मेडिकल रिपोर्ट्स एंड एक्सरेज। मेडिकल रिपोर्ट्स प्रिपेयर करने के लिए भी यूज होता है कंप्यूटर एंड हेल्पिंग डॉक्टर्स टू नो मोर अबाउट डिजीज एंड देयर causes। ओके, डॉक्टर्स के लिए भी बहुत हेल्पफुल होता है कंप्यूटर इन द हॉस्पिटल, बिकॉज डॉक्टर को अगर कभी कोई डिजीज के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है देन ही विल सर्च ऑन द कंप्यूटर। ओके, नाउ नेक्स्ट इज रेलवे स्टेशंस एंड एयरपोर्ट्स। कंप्यूटर का यूज रेलवे स्टेशन एंड एयरपोर्ट्स पे किस लिए होता है? फॉर बुकिंग टिकट्स, कीपिंग रिकॉर्ड ऑफ ऑल द पैसेंजर्स, giving information about arrival and departure timings, okay? That when the train is coming, when the train is going from the station, so all these details are stored in the computer. और passenger की भी सारी details, for example आपने कहीं जाना है, आपके details को store करने के लिए computer में the railway staff and airport staff uses this device, okay? computer. और टिकट्स को भी बुक करने के लिए कंप्यूटर का यूज होता है। ओके, नेक्स्ट इज स्पेस रिसर्च एंड डिफेंस। सो स्पेस रिसर्च एंड डिफेंस में क्या यूज होता है कंप्यूटर का? फॉर फाइंडिंग इंफॉर्मेशन अबाउट स्पेस, स्पेस की डिटेल्स। ओके, फाइंड करने के लिए यूज होता है, देन सेंडिंग रॉकेट्स इनटू स्पेस। ओके, एंड हेल्पिंग द मिलिट्री टू मेक सिक्योरिटी weapons. All these are the three important uses of computer in space and defense industry. Okay. Next, learning new skills. Computer की help से आप new skills भी learn कर सकते हो. For example, learning how to drive a car or fly an aeroplane. Okay. So आजकल की technology के according children आप ये सब भी सीख सकते हो कंप्यूटर पे। ओके, आप वीडियोस देख सकते हो, आप अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हो दैट हाउ टू ड्राइव अ कार एंड फ्लाई एन एरोप्लेन। इन सब की वीडियोस आप सर्च करके देख सकते हो, लर्न कर सकते हो न्यू स्किल्स, लर्निंग डिफरेंट लैंग्वेजेस, कुकिंग एंड मच मोर। और भी आप बहुत सारी नई नई चीजें सीख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस लर्न कर सकते हो कंप्यूटर पे, कुकिंग की रेसिपीज देख सकते हो एंड देर आर मच मोर यू कैन डू ऑन कंप्यूटर। नाउ नेक्स्ट वन, कंप्यूटर्स यूज इन डिजाइनिंग फील्ड। अब डिजाइनिंग फील्ड में क्या यूज होता है कंप्यूटर का? कंप्यूटर इज यूज फॉर डिजाइनिंग क्लोथ्स, कार्स, मशीन्स एंड बिल्डिंग्स। ओके, इन सब की डिजाइनिंग में कंप्यूटर यूज होता है। देन डिजाइनिंग एंड प्रिंटिंग बुक्स, न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स। कंप्यूटर की हेल्प से आप न्यूज़पेपर भी डिजाइन कर सकते हो, प्रिंट भी कर सकते हो, मैगजीन्स को प्रिंट कर सकते हो। ओके,
and computer can also help you to make cartoons and animated movies. Okay, so these are the uses of computer in designing. Okay, आप जो cartoons देखते हो television पे, all these are animated cartoons. Okay, animated movies भी होती हैं, वो सब हम computer की help से डिजाइनिंग करते हैं. ओके, देन ओनली यू विल बी एबल टू सी द कार्टून्स एंड एनिमेटेड मूवीज. ओके, सो चिल्ड्रन, दीज आर द फ्यू यूजेस ऑफ कंप्यूटर इन डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स. सो अगेन रिवाइज ऑल दीज यूजेस. ओके चिल्ड्रन, एंड वन मोर थिंग, रिमेंबर दैट यू हैव योर टेस्ट ऑन 24th. वी विल अगेन डू अ ब्रीफ रिविजन फॉर दैट ऑन दैट डे. Okay children, I have already sent you the revision video. So prepare for the test as well. That's all for today's class children. Thank you for watching.